ओए इत्थे की मैं पहचाना ओ बुजुर्गा ओ इनते देखो चा हैं ओ इनते देखो क्या पे करन वे यार तोरी की मैं दीद पा गई हलवे ते यार तो आराम नहीं आ खड़दी यार मैं जिथा वञा तुसा पिछू लगे वते क्या गाल है हलवा पे खाने खाओ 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 भूख तो खाओ हुन पहुंच गए वे सही टाणे ते लगे वे मैं उधे खेल दे देख तो खेलता तेरे बिना पड़ना बने अल्लाह दे बंदे किस्मत नाल हुआ कि मैं भी बदाम दे दिया मैं जिन्हों चकराटी मारी वञा मैं तुसा पता कि तुम्हारे पिछू वते लगा वीडियो बंद पे वीडियो हाँ वीडियो बंद पे वीडियो बंद पे नहीं नहीं वैसे वो मोबाइल वैसे चेक कर यार अगर मेरी गाल सुन अगर वीडियो बनाना खड़े ना मैं हलवा खावने उस तो बाद जिला के बना खा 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 वजरा काम थी होना ठीक है वीडियो ना बना बस तेरी मेहरबानी ना कहानी में गप लिख आप ले मैं खावना ना उस तो बाद में तेरा दिल आके राज के बनाऊँ इन्हें ना बनाई कर वीडियो अल्लाह का बंदा बस तेरे काम जाइए खाने वाला क्यों ना पड़ो हैं वो काम जो तेरे खाने वाला है खाने का मकसद ये था नहीं कि तुम वीडियो खड़े बनाओ जिन्नू कहते हो वीडियो बना कर दे जिन्नू मतलब खाना बैठा होंगे खाए हलवा है बहु कीमती हलवा है पे ए पे कह रहा है पता है मखंडी हलवा मखंडी पिस्ते बादाम वाला ये मखंडी हलवा या जैसा हलवा तू सब सारी जिंद काट के दिया तो आज पाए तो अच्छा हुन खाओ कोई गल नहीं हाँ मनी दी करो कैसे अल्लाह दे बंदे और ठीक है ये वो सही है बाद वीडियो बनाने तक मना करी हूँ न बना